बहुत समय पहले की बात है। हरे भरे जंगल में एक सुनहरी सुबह हुई थी। पेड़ों पर ओस की बूंदें चमक रही थीं और पक्षियों की मधुर चहचहाहट गूंज रही थी। अरे सुनो सुनो, कल जंगल में नया राजा चुना जाएगा। सच में? शेर बूढ़ा हो गया है ना, अब तो नया राजा बनेगा। तो फिर मैं ही बनूंगा राजा। सबको हंसाता हूँ, सबका मन बहलाता हूँ। अगले दिन जंगल के बीच एक बड़ी सभा बुलाई गई। सारे जानवर इकट्ठा हुए। हाथी, लोमड़ी, हिरण, बंदर, भालू और प्यारा सा खरगोश। मेरे दोस्तों, अब मेरी उम्र हो चुकी है। मुझे अपने बाद किसी योग्य को राजा बनाना होगा, जो ताकतवर भी हो और दयालु भी। तो फिर मुझे बना दो, मैं सबसे ताकतवर हूँ। राजा को सिर्फ ताकत नहीं चाहिए, समझदारी भी चाहिए। और थोड़ा हंसाने की कला भी। सभा में सब हंस पड़े, लेकिन शेर मुस्कुराया और बोला, राजा चुनने के लिए 3 परीक्षाएं होंगी। शेर ने कहा कि जो ये 3 काम पूरे करेगा वही नया राजा बनेगा। पहला काम, भूखे किसान को खाना खिलाना। दूसरा, घायल चिड़िया की मदद करना। तीसरा, जंगल में खोए बच्चे को ढूंढ कर लाना। 3 काम, ये तो मुश्किल है। कठिन जरूर है, मगर नामुमकिन नहीं। पहली परीक्षा शुरू हुई। जंगल के किनारे एक टूटी हुई झोपड़ी के पास एक भूखा किसान बैठा था। वो थका हुआ लग रहा था, मानो कई दिनों से ठीक से खाना नहीं खाया हो। हे भगवान, कई दिनों से पेट खाली है, कुछ खाने को मिल जाए। नहीं, मैं नहीं जा सकता। इंसान है, कहीं हमला न कर दे। मैं कोशिश करता हूँ। खरगोश झाड़ियों से फल और जड़ें लाकर किसान के पास रख देता है। छोटे दोस्त, तू छोटा है पर दिल बहुत बड़ा है। धन्यवाद। पहला काम पूरा हो गया। अब दूसरी परीक्षा। एक पेड़ पर घायल चिड़िया पड़ी थी। कृपया कोई मेरी मदद करो। मुझे तो जल्दी है, मैं नहीं रुक सकती। रुको, मैं हूं ना। वो कुछ पत्ते लाकर चिड़िया के पंख पर बांध देता है। धन्यवाद छोटे दोस्त, अब मैं उड़ सकती हूँ। दूसरा काम भी पूरा हुआ। रात हो चुकी थी। तीसरा और सबसे कठिन काम बाकी था। दूर से बच्चे के रोने की आवाज आ रही थी। मम्मी, पापा, कोई है क्या? शायद इंसान है, पास जाना खतरे की बात है। डरने से अच्छा है मदद करना। वो झाड़ियों के बीच दौड़ता है और बच्चे को ढूंढ निकालता है। डर मत छोटे दोस्त, मैं तुझे घर पहुंचाऊंगा। हाथी रास्ता रोशन करता है, बंदर पेड़ों से रास्ता दिखाते हैं, तोता गाना गाता है और सुबह तक बच्चा अपने माता पिता से मिल जाता है। सुबह होते ही सारे जानवर फिर सभा में जमा हुए। तीनों काम जिसने पूरे किए, वही असली राजा है। वो तो खरगोश है। हाँ, छोटा जरूर है पर सबसे बहादुर है। आज से हमारा नया राजा होगा खरगोश। सारे जानवर खुशी से उछल पड़े। तोता चिल्लाया, राजा खरगोश की जय। जंगल तालियों की गूंज से भर गया। पंछियों ने गीत गाया और जंगल फिर मुस्कुरा उठा। अब जंगल में शांति थी। सूरज गायब होते ही आसमान का रंग स्याह काला हो गया, जैसे रात ने जंगल को अपने आगोश में ले लिया हो। खरगोश ऊंचे पत्थर पर खड़ा था और बोला, राजा वो नहीं जो सबसे ताकतवर हो, राजा वो है जो सबका भला सोच सके। बहुत समय पहले की बात है। हरे भरे जंगल में सुबह का सूरज चमक रहा था। जंगल में हर तरफ हंसी और चहचहाहट गूंज रही थी। वाह, आज का दिन कितना शानदार है। लगता है कोई मजेदार घटना होने वाली है। दूर से जोर से गुर्राते हुए अचानक फिसलता है और गिरता है। ओह नहीं, ये पत्थर! अरे वाह, कहाँ गिर पड़ा मैं। शेर का पहला मजेदार पल था। जंगल के सभी जानवर हंसते हैं। शेर उठता है, झाड़ियों से पत्ती निकालता है। हिरण दूर से हंसते हुए देखता है। हिरण पानी पी रहा है। शेर पीछे से आता है। शेर भाई, अगर तुम मुझसे दोस्ती करोगे तो कम से कम ये फिसलने वाली चीजें कम होंगी। तुम मजाक कर रहे हो? अच्छा, आज मुझे लगता है तुम्हारे बिना दिन बोरिंग होगा। हिरण और शेर की पहली दोस्ती की झलक दिखी, मजाक और थोड़े डर के बीच। हिरण चतुराई से पेड़ के पीछे छुप जाता है। शेर झाड़ियों में फंसता है। आओ शेर भाई, अगर तुम मुझे पकड़ पाओ तो मैं तुम्हें अपना सीक्रेट बताऊंगा। सीक्रेट? क्या सीक्रेट? मैं पकड़ कर देखूंगा। हिरण तेजी से दौड़ता है। शेर झाड़ियों में फंसकर गिरता है। जंगल के बंदर ऊपर से हंसते हैं और पत्तियां गिराते हैं। शेर उठने में समय लगता है। हिरण पीछे से झूमते हुए हंसता है। अगर मैं डर के बजाय दोस्त बनूं तो शायद हम दोनों सुरक्षित रह सकते हैं। तुम
सच में दोस्त बनना चाहते हो? मैं डर और भूख वाला शेर हूँ। पहली बार शेर ने अपनी नरम दिल वाली साइड दिखाई। हिरण ने भी हिम्मत दिखाई। शेर धीरे धीरे सिर हिलाकर सहमति देता है। ठीक है शेर भाई, अब हम दोस्त हैं। जंगल में डर की बजाय मस्ती और मदद होगी। मुझे भी अच्छा लग रहा है, और अब तुम मेरे मजाक का हिस्सा बनोगे। दोनों ने हाथ मिलाकर दोस्ती की। बंदर और तोते खुश होकर झूलते हैं। शेर हिरण के पीछे पीछे दौड़ता है। हिरण चतुराई से उसे चौंकाता है। खुला जंगल, सभी जानवर खेल रहे हैं। अरे, ये बंदर फिर मेरे ऊपर कूद गया। शेर भाई देखो, तुम और मजाक का परफेक्ट कॉम्बो बन गए। हंसी और दोस्ती से जंगल गूंज रहा था। सब जानवर खुश थे। हिरण और शेर पेड़ पर चढ़ते हैं, बंदर उनके ऊपर झूलते हैं। अंधेरा, तेज हवा और बारिश। शेर भाई, हमें सभी जानवरों को सुरक्षित जगह ले जाना होगा। तुम सही कहते हो, आज दोस्ती का मतलब समझ आया। दोनों ने मिलकर जानवरों को सुरक्षित जगह पहुंचाया। डर और मदद के बीच उनकी दोस्ती और मजबूत हुई। शेर और हिरण जानवरों के पास खड़े होकर उन्हें सुरक्षित रखते हैं। सुबह की हल्की रोशनी, जानवर इकट्ठा। अब मैं कभी किसी का डर नहीं बनूंगा। जंगल में सभी मेरे दोस्त हैं। और हमें हमेशा एक दूसरे का सहारा रहेगा। दोस्ती और मदद की कहानी जंगल के हर जानवर के लिए प्रेरणा बन गई। जानवर खेलते हैं, शेर और हिरण मुस्कुराते हैं। सूरज ढल रहा है, जंगल शांत और हरा भरा। शेर भाई, अगली बार मैं तुम्हें और मजाक सिखाऊंगा। ठीक है हिरण, लेकिन याद रहे, अगली बार मैं भी हंसने के लिए तैयार रहूंगा। इस तरह जंगल में हंसी, दोस्ती और भावनाएं सबके लिए मिसाल बन गई। शेर और हिरण पास में बैठकर सूरज को देखते हैं, जानवर उनके आसपास खेलते हैं। अगर हमारी कहानी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगली कहानी का इंतजार करें।